हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 2 का अध्याय 6, दादाजी की सीख, कहानी। तो आज हम पढ़ेंगे कहानी। अध्ययन से पूर्व, बिफोर स्टडी। तो बच्चों, यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं? यहाँ पे एक बूढ़े दादाजी हैं और एक छोटा सा बच्चा है। तो आइए देखते हैं ये क्या बात कर रहे हैं। रौनक, हमें हमेशा बड़ों की बात माननी चाहिए और उनका आदर भी करना चाहिए। तो बच्चों, जो एक बूढ़े से दादाजी हैं वो क्या समझा रहे हैं कि हमें हमेशा अपने से बड़ों की बात माननी चाहिए और उनका आदर करना चाहिए। ठीक है दादाजी, मैं हमेशा बड़ों की बात मानूंगा और उनका आदर भी करूंगा, कभी किसी का अनादर नहीं करूंगा। तो बच्चा क्या कहता है कि ठीक है, मैं हमेशा जो है बड़ों का सम्मान करूंगा, आदर करूंगा और उनका कभी भी अनादर नहीं करूंगा। कहानी परिचय, स्टोरी प्रीव्यू। हमें अपने जीवन में हमेशा अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए तथा दूसरों के साथ अच्छा और आदरपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। हमें अपनी आदतों से कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। तो हम क्या पढ़ने वाले हैं कि हमें हमेशा अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए और दूसरों से हमेशा आदरपूर्ण ही व्यवहार करना चाहिए और साथ ही कभी किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। कठिन शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स। परेशान, शैतानिया, शिकायत, दादाजी, बगीचे, उखाड़ने, मुश्किल, आदतों, शिक्षा, ईमानदार, व्यवहार कुशल। किसी शहर में एक लड़का रहता था। उसका नाम राहुल था। लोगों को परेशान करना, रास्ते चलते हुए कुत्तों को पत्थर मारना, ना जाने उसमें कितनी बुरी आदतें थी। उसके मम्मी पापा उससे बहुत परेशान रहते थे। स्कूल की एक हफ्ते की छुट्टियां होने पर राहुल के मम्मी पापा ने उसे उसके दादाजी के पास गांव भेज दिया। तो बच्चों, हम इसमें क्या जाना कि किसी एक शहर में क्या है, राहुल नाम का एक लड़का रहता था जो बहुत ही शैतान था। वो लोगों को परेशान करता था और रास्ते पे चलते हुए कुत्तों को पत्थर भी मारता था। और उसके जो मम्मी पापा हैं वो उससे बहुत परेशान हो गए थे। उसके बाद क्या हुआ कि राहुल की जब स्कूल की एक हफ्ते की छुट्टी पड़ी तो उसके मम्मी पापा ने राहुल को उसके दादाजी के पास गांव भेज दिया। वहां जाते ही राहुल ने फिर अपनी शैतानियां शुरू कर दी। रोज गांव के लोग उसकी शिकायत लेकर दादाजी के पास पहुंच जाते। परेशान दादाजी एक दिन उसे अपने बागीचे में ले गए। वहां जाकर उन्होंने राहुल से एक छोटे पौधे को उखाड़ने के लिए कहा। तो बच्चों, जब वो गांव गया दादाजी के पास तो वहां भी उसने जो है अपनी शैतानियां शुरू कर दी। लोग जो है दादाजी के पास राहुल की शिकायत करने आने लगे। तो एक दिन क्या है, दादाजी राहुल को बगीचे में ले गए और वहां जाकर उन्होंने राहुल से कहा कि एक छोटे पौधे को उखाड़े। यानी कि दादाजी राहुल को बगीचे में ले गए और वहां पे उन्होंने राहुल को एक छोटे पौधे को उखाड़ने के लिए कहा। राहुल ने झट से उसे उखाड़ दिया। उसके बाद दादाजी ने एक और थोड़े बड़े पौधे को उखाड़ने के लिए कहा। तो बच्चों, राहुल ने वो छोटा पौधा झट से उखाड़ दिया। उसके बाद दादाजी ने जो है एक और थोड़ा उससे बड़ा पौधा उखाड़ने के लिए कहा। राहुल ने उसे भी खींचकर निकाल दिया। अब की बार दादाजी ने उसे बड़ी झाड़ी को उखाड़ने के लिए कहा। राहुल ने अपना सारा जोर लगा दिया, लेकिन वो झाड़ी थी कि टस से मस नहीं हुई। राहुल ने गहरी सांस लेते हुए कहा, दादाजी, इसे उखाड़ना बहुत मुश्किल है। तो बच्चों, फिर क्या हुआ? जब दूसरी बारी दादाजी ने उसे थोड़ा बड़ा पौधा उखाड़ने के लिए कहा तो वो भी उसने अपने जो है ताकत से उखाड़ लिया। लेकिन उसके बाद दादाजी ने उसे फिर से कहा कि राहुल, जाके वो बड़ी वाली झाड़ी उखाड़ो। लेकिन राहुल ने अपना सारा जोर लगा दिया, लेकिन वो झाड़ी जो है टस से मस नहीं हुई, वो उसे नहीं उखाड़ पाया। और उसने कहा कि दादाजी, इसे उखाड़ना बहुत
मुश्किल है। तब दादाजी ने कहा, बेटे बिल्कुल ऐसे ही हमारी आदतों के साथ है। तो दादाजी उसे क्या कहते हैं कि बेटे बिल्कुल ऐसे ही हमारी आदतों के साथ भी होता है। तो बच्चों आप ये पिक्चर देख सकते हैं, यहाँ पे दादाजी है और एक गांव वाला है जो राहुल की शिकायत कर रहा है और राहुल दरवाजे से झांक कर देख रहा है। इन्हें शुरुआत में निकालना आसान है, लेकिन अगर ये अपनी जड़ पकड़ लें तो इन्हें निकालना बहुत मुश्किल है। दादाजी की इस शिक्षा से राहुल का जीवन बिल्कुल बदल गया। अब वह एक अच्छे बच्चे की तरह रहने लगा। उसके इस बदले व्यवहार से सभी उससे अच्छा व्यवहार करने लगे। तो दादाजी ने कहा कि जैसे जिन पौधों की जड़ें मजबूत थी और उन्हें उखाड़ना मुश्किल हो गया था, उसी तरह आदतें भी ऐसे होती हैं। जब बुरी आदतें मजबूत हो जाती हैं तो उन्हें छोड़ पाना मुश्किल होता है। तो दादाजी की इस शिक्षा से राहुल को समझ आ गया और उसने क्या किया, बुरी आदतों को छोड़ दिया और अच्छा व्यवहार करना शुरू कर दिया, इसके बाद से आसपास के लोगों ने भी उससे अच्छा व्यवहार करना शुरू कर दिया। कहानी का सारांश, summary of the story. A boy named Rahul lived in a city and had many bad habits, causing trouble for everyone. His parents sent him to his grandfather's village during a school break. Rahul continued his mischief there, troubling the villagers. One day his grandfather took him to the garden and asked him to uproot a small plant, which Rahul did easily. Then he asked him to uproot a bigger plant, which was harder but still manageable. Finally, his grandfather asked him to uproot a large bush, which Rahul couldn't move. Despite trying hard, his grandfather explained that habits are like plants, easy to remove when small, but very difficult once they take root. This lesson changed Rahul and he became a well-behaved child, earning everyone's respect. तो बच्चों, इस कहानी की सारांश क्या है कि एक लड़का था राहुल जो कि बहुत ही शैतान था और वो उसके अंदर बहुत सारी शैतानियां थी, जैसे कुत्तों को पत्थर मारना और लोगों को परेशान करना। एक बार क्या हुआ, उसके मम्मी पापा ने छुट्टियों में राहुल को उसके दादाजी के पास भेज दिया, शैतानियां करनी जारी रखी। जिसके बाद जो है दादाजी ने उसे शिक्षा दी। कैसे? तो दादाजी उसे एक गार्डन बगीचे में लेके गए और वहां पे उसे जो है एक छोटा पौधा उखाड़ने के लिए कहा, जो कि राहुल ने उखाड़ लिया। फिर उसे उससे थोड़ा सा बड़ा कहा उखाड़ने को, वो भी राहुल ने उखाड़ दिया। लेकिन उसके बाद राहुल को जो है दादाजी ने कहा कि वो बड़ी झाड़ियों को उखाड़े, जिसे राहुल नहीं उखाड़ पाया। तो इसी तरह दादाजी ने राहुल को बताया कि जिस तरह से जब जड़ें मजबूत होने पर जो है झाड़ियां नहीं उखाड़ सकते आप, उसी तरह जब आप बुरी आदतें आपकी लग जाती है या मजबूत हो जाती है, आप उन्हें नहीं छोड़ सकते। तो राहुल को ये बात समझ आ गई और वो गुड बॉय बन गया और सभी लोग उससे भी अच्छा व्यवहार करने लगे। शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग, परेशान करना, दुखी करना, टू ट्रबल, शैतानियां, बदमाशियां, मिसचीव, शिकायत, उल्हाना, कंप्लेन। शुरुआत, प्रारंभ, बिगिनिंग, मुश्किल, कठिन, डिफिकल्ट, व्यवहार, बर्ताव, बिहेवियर। उच्चारण करें, प्रोनाउंस, बिल्कुल, निकालना, आदतों, खींचकर, उखाड़ना। श्रुतलेख, डिक्टेशंस। तो बच्चों यहाँ पे क्या है, कुछ डॉट्स दे रखे हैं, उसे हम आपस में जोड़ के शब्द बनाएंगे। जैसे ये बना व्यवहार। तो इसी तरह बच्चों आप बाकी के डॉट्स को जोड़ेंगे और शब्द बनाएंगे। अभ्यास, एक्सरसाइज, जरा बोलिए स्पीकिंग स्किल्स, यानी कि हम बोलकर जवाब देंगे। प्रश्न 1, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। आंसर्स द गिवन क्वेश्चंस। क, लोगों को कौन परेशान करता था? लोगों को राहुल परेशान करता था। ख, राहुल में कौन कौन सी बुरी आदतें थी?
राहुल लोगों को परेशान करता था और रास्ते में चलते हुए कुत्तों को जो है पत्थर मारता था। ग, राहुल के मम्मी पापा ने छुट्टियों में उसे किसके पास भेज दिया? राहुल के मम्मी पापा ने छुट्टियों में उसे दादाजी के पास भेज दिया। ख, राहुल का जीवन कैसे बदल गया? राहुल का जीवन दादाजी की दी हुई शिक्षा से बदल गया। जरा लिखिए राइटिंग स्किल्स, यानी कि हम लिख के जवाब देंगे। प्रश्न 2, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राइट द आंसर्स टू द गिवन क्वेश्चंस। क, राहुल के मम्मी पापा उससे क्यों परेशान रहते थे? तो राहुल के मम्मी पापा क्यों परेशान रहते थे? क्योंकि वो लोगों को परेशान करता था और रास्ते में चलते हुए कुत्तों को पत्थर मारता था। ख, राहुल को दादाजी बगीचे में क्यों लेकर गए थे? तो राहुल को दादाजी बगीचे में पौधा उखाड़ने के लिए लेके गए थे। ग, दादाजी ने राहुल को क्या शिक्षा दी? तो दादाजी ने क्या शिक्षा दी कि जिस तरीके से जड़ें मजबूत होने पे आप झाड़ियों को नहीं उखाड़ सकते, उसी तरह से बुरी आदतों का मजबूत हो जाने के बाद उन्हें छोड़ पाना मुश्किल होता है। प्रश्न 3, दिए गए वाक्यों को पढ़कर सही और गलत का चिन्ह लगाइए। रीड द गिवन सेंटेंसेस एंड मार्क राइट और रॉन्ग। क, राहुल के मम्मी पापा ने उसे मामा जी के घर भेज दिया था। गलत। ख, राहुल दादाजी के साथ बाजार गया। गलत। ग, दादाजी की शिक्षा से सोहन के व्यवहार में परिवर्तन आया। गलत। प्रश्न 4, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिल इन द ब्लैंक्स विद द गिवन वर्ड्स। तो बच्चों यहाँ पे हमें कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दे रखे, हम इन्हें भरेंगे। क, विद्यालय की डैश की छुट्टियां थी। 1 हफ्ते 10 दिन। 1 हफ्ते। ख, राहुल रास्ते पर चलते हुए कुत्तों को डैश परेशान करता था। पानी फेंककर, पत्थर मारकर। तो पत्थर मारकर। ग, दादाजी ने राहुल से एक डैश को उखाड़ने के लिए कहा। छोटी झाड़ियां, छोटे पौधे। छोटे पौधे। जरा सोचिए, क्रिटिकल थिंकिंग। प्रश्न 5, प्रस्तुत पाठ में यदि आप राहुल की जगह होते किस प्रकार के कार्य करते, सोचकर बताइए। इफ यू वर इन राहुल्स प्लेस, व्हाट काइंड ऑफ एक्शंस वुड यू टेक? थिंक एंड एक्सप्लेन। तो बच्चों, आपको सोचना है कि अगर आप राहुल की जगह होते तो आप किस तरह के कार्य करते, आप कैसी शैतानियां करते, आप और क्या क्या काम करते। तो इसी का आपको जवाब देना है। जरा भाषा पर गौर कीजिए। लैंग्वेज स्किल्स। प्रश्न 6, दिए गए शब्दों को शुद्ध रूप में लिखिए। राइट द गिवन वर्ड्स करेक्टली। तो बच्चों, यहाँ हमें कुछ शब्द दे रखे हैं जो कि गलत लिखे हुए, हम इन्हें सही लिखेंगे। का, पत्थर। तो ये होता है पत्थर। ख, छुट्टियां।
ये हम ऐसे लिखेंगे। ग झाड़ी, घ गहरी, तो ये हम इस तरह से शुद्ध करके लिखेंगे। प्रश्न 7, ए की मात्रा लगाकर शब्दों को पूरा कीजिए। कंप्लीट द वर्ड बाय एडिंग द ए वोवेल साउंड। क पौध, पौधे, ख उखाड़न, उखाड़ने, ग बगीच, बगीचे, घ परेशान, परेशान, ड़ बदल, बदले, च यसा, ऐसा। जरा रचनात्मक कार्य कीजिए, क्रिएटिव स्किल्स। प्रश्न 8, आप घर में बड़ों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करते हैं? अपने शब्दों में लिखकर बताइए। How do you behave with elders at home? Write in your own words. तो बच्चों, आपको इस प्रश्न में बताना है कि आप अपने बड़ों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं, उनका सम्मान करते हैं, उनकी बात मानते हैं और वो जो कहते हैं वो करते हैं, उनकी मदद करते हैं। तो इसी तरह के आप वाक्य बनाएंगे, जैसे जैसे मैं मम्मी की मदद करती हूँ। आप भी इसी तरह के जो है वाक्य बनाएंगे। जरा दिमाग लगाइए, ब्रेनस्टॉर्मिंग एक्टिविटी। प्रश्न 9, दी गई शब्द पहेली में उन गुणों को ढूंढिए जो आपके अंदर हैं। फाइंड द क्वालिटीज यू possesses in the given word puzzle। तो बच्चों, यहाँ पे एक पजल दे रखा है और आपके अंदर कौन सी क्वालिटी है वो आप यहाँ पे ढूंढेंगे, जैसे ईमानदार और आलसी, आज्ञाकारी। तो बच्चों, इसी तरह से आप बाकी भी और शब्दों को ढूंढेंगे और इसी के साथ आपका हुआ ये पाठ पूरा। मिलते हैं अगली क्लास में।